जमानता जब उसके मां की रिश्तेदारी करती थी, तब उसके मां तेली निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, खोया लिया हृदय का जलने कलंकरामा, वो कलंकरामा जलना खो लिया, बुलाये बटन पैदाखरा फरिश्ते तेरी मुस्तफों को उधर सकते हैं रत्तों से किताब अंतर किताब करती। अब भी वो आ सकते हैं फरिश्ते जो के में आ गए थे वो करना पड़ेगा तो नहीं हो गए न माँ बाती है नाती है ना, है, ना, है, ना, है, ना कर देख लो ना सोता हूँ ना मैं खाता हूँ ना पीता हूँ ना मरता हूँ اللہ کے قرونوں اور عہد میں رہتے ہیں ملائک وہ بھی جنود مدن ہائے تک عام تھے۔ آج جمعہ ہم نے پڑھا تو علامہ صاحب بتا رہے تھے نا حدیث شریف کی کہ رسول اللہ صلی اللہ وسلم نے نماز کے بعد عام عید حلی ہاتھ بلایا پیچھے ہڑے۔ پوچھا صحابہ کرام نے تو کار کے جنرل کے برابر جیسے منظر سبحان اللہ یہ پورے میں بچی تھی तो मैंने कहा बोल लो मैंने कहा कि नहीं ये पर्दे की नहीं है पढ़ते भी नहीं अच्छा अब सवाल भी पैदा होता है ठंडे तो इधर से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने गए और जगतों में भी हमेशा इंसान में जाने को तैयार राजा साम्राज्य को निशाना

मुफादात है अलमरूफ का वकीलेश है दीन समझाने के लिए और यहां के सीधे सादर लेने को जनाब के इमाम के अंदर पैगाम पहुंचा है हर क्या लिखते हैं मरमन तो हमें इतने मरमन गई प्रीति मुक्ता पे इतना बड़ा बड़े नसीब थी तेरा दिल खुदा में मुंडे कुड़ियां तू तेरे नमाज ना लेती दुनिया दारा रात के नाल भी चार सोनी को देती <laughs> बड़ा डॉक्टर बुद्ध होने बुद्धा पत्थर सारे रात का खोल खुदाना में क्या सुनते जानकर हारे रात का पेड़ अंदर वासी का वो तो इशारे ही जाने रफी हैं तो तो सारा बात उनकी नो तथा हमें अगर अगर नहीं हमें हम ले बोली तो वाली शान से ज्यादा करीब हूँ एक ही शान है अंदर वह पर इससे भी ज्यादा करीब हूँ नहीं करके आप रहे हो जो बदकिस्मत तो फिर है नजर क्यों नहीं जा रहा बदामी रहा करीब तो ये एक जो रास्ता है ना अल्लाह की तरफ जाने वाला इससे हम कहते हैं राहे ए हक राह-ए-समोफोन कर मतलब का रास्ता ये जितने आलिया एक आधुनिक देव जान ने दीन थे कि सारे अपने अपने नाम के अल्लाह मानते थे ये जलील थे कुरान के आलिम थे 30 सालों इनके हुक्म में थे जिसने तो पाकी हजारों हदीसें यादों की थी

वो तो जो बातन के दरवाजे हैं बात है इसे लक्ष्य से बातन का ही हमारे पास शिव ने बातन हमें बता दिया बताता है इंसान में जो तो हुआ है दो चीजें होती हैं एक हमारा जाहिर है और एक बातन बातन जो कुछ आज की ये जाहिरी आंखें देख सके उस पर क्या कहते हैं जाहिर ये सारा जहां पूरी कायनात ये क्या है जाहिए। जाहिए। ये आलम जाहिर है और एक छुपा हुआ आलम

ये पत्थर रख कर इंसान को ही उठाए तो इंसान बनता है बेखबर मुसलमान कौन सा बेखबर मुसलमान और हमने बनना है बाखबर मुसलमान आधा मुसलमान ये जो नमाजें हैं हैं एक होती है बेखबरी की नमाज एक होती है बाखबरी की नमाज हम नमाजों में पढ़ते हैं मैंने पिछले दिन में भी यहाँ गुजारिश की थी

आपको पता ही नहीं है कि मैं क्या कह रहा फिर तो वो जहन में यह है कि इसका सवा मिले दुनियादारी में आप बात कर रहे हैं और दूसरे कहते हैं तो पता ही ना चले आपकी बात चलेगा ना सुने तो हम क्या कहते हैं क्योंकि मेरी बात सुनते क्यों नहीं पहले बोली जा रहा नहीं बोले जा रहा हम क्यों कुछ कह रहे हैं कुरान नाजर हो गया था अरब के अंदर वहां का बच्चा बच्चा अरब जान उनके घर को की अर भी थी उनको नहीं थी और होता तो कहीं से सीखने की उसके उनको समझ आ रही थी क्या क्या, क्या बात हो रही है? क्या कर रहे हैं हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि हम रहते हैं अजब के अंदर अरब से हटकर बाकी सारी दुनिया क्या है अज़ग। अज़ग। अज़ग हमारी यहाँ जुबान है मादरी पंजाबी हमारी कौली उर्दू और हमारी जो गजब की वो अरबी है मसला ये है कि हमें पंजाबी आती है उर्दू आती है और अरबी नहीं आती जो अल्लाह की जब है अल्लाह के रजूल की जुबान है वो हमें पता ही कुछ नहीं उसके जिनों का नहीं पता उसके माने का नहीं पता तो चलो उसका हल है तर्जीमे वाले पुरान पार

यहां मंडा रहे हैं चला रहे हैं किसको सुना रहे हैं तो ये जो तो बातें हैं ना इसको आपने गौर से सुनना आ आ आ आ आ है पहला दर्श है आवाज है पढ़ी है ये बातें आपने गौर से सुननी समझना है दीप को सीधते सीधते बुजुर्ग के बाल सफेद हो जाते थे सेवा लेकर जाते थे मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ पांच साल की उम्र में नमाज पढ़नी शुरू की पांच साल की उम्र में नमाज पढ़नी शुरू की अब मेरी उम्र कितनी है पचास साल कितने साल हो गए नमाज पढ़ते हूँ पैतालीस साल और इसी मस्जिद से आवाज दिया नमाज, परने नमाज परने

सबने अजमी बाबा जी अजमी है उस मुबारक में बिल्कुल तो जुड़े का दिन है तो सब की ख्वाहिश है कि हम हाँ आपकी जो है ना इमारत में आपकी क्यादत में जो माता है तो बाबा जी सरकार ने यहाँ जमात करवाई और ये पूरा और जमात बाहर गली तक सब अक्षर था हजारों लोग थे छत्ते भी भरी हुई तभी अब्दुल खालिद साहब ने खुदमा खड़ा और बाबा अजीब ने इमारत तो। नवाफल दो पर मारे ऊपर वाली वस्तु में मैं छोटा हूँ साथ कोई नहीं है लेकिन इतने भी लोग बड़ों पाप रखे हुए अल्लाह वाले जहाँ भी गए सबसे पहले अल्लाह का घर तो मिलता है और फिर अल्लाह सल्ला सल्ला मदीना में होगा सबसे पहले अंजना नबी तो अब गाड़ी पर चली है मेरी कहाँ है सबसे पहले मस्जिद की � अब अफ्रीका के शहर पांच सौ के शहर वो गलत की काम है सरकार वाला है सबसे पहले आज असर गुरुद की यार यहां से हजारों और लाखों तो नमाजी जो हैं वो अल्लाह की इबादत करते गए यहां तक करता रहेगा मैं सिर्फ आपके गोश गुजारिश कर रहा हूं और तो पहली दफा कर रहा हूं बड़ा साल हो गया फिर से वहां को तो बात की कितना साल हो गया 12

इस से नमाज जो है ना ये अल्लाह के साथ हम कलामी है अच्छा वो बात हो रही थी इसमें पर वो जन का उपशाक था सिगरेट ऐसे सुनी कर ले या तो वहां है कि आप रात के लंबे सजदे करते हैं कि आप सब सुनते हैं पढ़ते हैं सीरत की किताबों में ऐसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लंबा सजदा करते

इनो में फेसबुक पर जो अंतिम में साफ का कागज रख रहे हैं तो जना सबसे सटीक होगा कभी तो जमी से आए नबी सल्ल तेरे दिल तो ऐसा आवाज तुझे क्या मिलेगा नमाज ये 2 मिनट की नमाज में मुझे मिला किया मस्जिद से अल्लाह के घर से करके अल्लाह को सन्नत अल्लाह अल्लाह करते हैं

आपने जब नमाज शुरू हुई नमाज का वक्त हुआ तो उन्होंने खंजरी या तीर आराम से निकाल दिया अल्लाह ये नमाज है उनकी जैसे वो इन्होंने पूछा कि अगर से मौला अली मुश्किल में ना तो ये आप जिस दुआ को सरकार करते हो नमाजें पढ़ते हो उसको कभी देखा नहीं है तो आपने क्या समझाया मैं उस दुआ को सरकार ही नहीं करता है मेरे सामने है सुभान अल्लाह

ये बदलती रहती है जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आदत बनती है पहले आदत बनती है बच्चे का पहले आदत डालनी चाहिए ये तरीके है ना हमारे मुसलमानों के 1400 तो साल से कि बच्चे को पहले आदत डालनी चाहिए है सात साल की उम्र से शुरू कराओ और अगर बारह तेरह साल में वो तो ना पढ़े तो उसके सबके की है कि ये आदत ही आगे जाके इबादत बन जाए इस आदत के नीचे तो एक मुद्दा लगेगा तो वो क्या बनेगी इबादत बस वो विशेष जारी रखे अपने याद को बेहतर बनाए तो जैसे अलामा इकबाल लिख रहे हैं ना कि गला तो भूत दिया है ना मदरसा तो ने तेरा गला तो भूत दिया है ये मदरसा ने तेरा कहां से आए सदा लाए ना आए जन

सिर्फ हमारा रड्डी याला जिक करते हैं आप मतलब सबिय अल्लाह हुम्मा हमीदअन कहते हैं तबला लकम वो करते हैं तो तभी तो हमें चाहिए हमारा रड्डी याला हा अपना सर रख के जमीन पर उस चौड़े आला के कागज के आगे रखते हैं अपना ये हेड ये आपके पूरे बॉडी का क्या है हेड ऑफिस ये हेड मुझे

वहां दस भी दिया जाता है वहां बताया भी जाता है दस भी होता है इसका भी होती है तो क्योंकि अल्लाह वालों की बारगाह है इन आरफों काबिलों की बारगाह में कोई जाने जाए तो वो आगे तक जाए वो बे खबर आए तो बाखबर ले जाए अल्लाह ताला हम सबको हाजिर कर दे आमीन अल्लाह सुब्हानहू व तआला सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम

मेनु दाम करो लिए था आमीन इंशा अल्लाह इस दर पर रह लिया का फायदा पूरी दुनिया में आमीन किताब अल महनामा अल दुनियाती दीनी रोहानी निम में कृपा अल्लाह पे बार-बार आमीन तसलीह रोहानीत मजीद इनाम और तकिया था आमीन हाजरी में सभी शरीफ अल्लाह ताला आमीन क्या बोला है सुन्ना अल्लाह के प्रतिनिधि तौर पे था आमीन क्या बात है हकीकत तो तीन तीन सारे नहीं कॉपी है अमीन नमाज़ की हकीकत पर ज़माने नहीं कॉपी है अमीन सस्ते में लगाएँ तरीफ़ तो फिर आप ज़रूर तंबार खाते रहेंगे सब अल्लाह का अल्लाह करेंगे बड़े बड़ा बेटा इस्माइल यह अम्मत के यार मगर हमें ताक़िरा